दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ सर्दी खांसी को दूर करने के घरेलू और आसान उपाय। खांसी जुकाम हर बदलते मौसम के साथ आने वाली समस्या है। खांसी बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन, एलर्जी, साइनस इन्फेक्शन या ठंड के कारण हो सकती है। लेकिन हमारे देश में हर परेशानी के लिए लोग डॉक्टरों के पास जाना नहीं चाहते। हमारी ही किचन में कई ऐसे घरेलू नुस्खे छिपे होते हैं जिनसे खांसी जुकाम जैसी छोटी मोटी बीमारियां खत्म हो जाती हैं। तो आइए जानते हैं इन नुस्खों के बारे में। जैसे नंबर 1, आधा चम्मच शहद में एक चुटकी काली मिर्च का पाउडर मिला लें और इसका सेवन करें। इसका सेवन आपने सुबह और शाम 2 टाइम करना है। इसे लेने के बाद आपने ऊपर से गर्म पानी पी लेना है। ऐसा करने से आपकी खांसी की समस्या जड़ से खत्म हो जाएगी। अब जानते हैं उपाय नंबर 2, गर्म पानी में चुटकी भर नमक मिलाकर गरारे करने से खांसी जुकाम के दौरान काफी राहत मिलती है। इससे गले को राहत मिलती है और खांसी से भी आराम मिल जाता है। उपाय नंबर 3, अपनी चाय में अदरक, तुलसी और काली मिर्च मिलाकर चाय का सेवन करें। इन तीनों तत्वों के सेवन से खांसी जुकाम में काफी राहत मिलती है। उपाय नंबर 4, आंवला में प्रचुर मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है जो खून के संचार को बेहतर करता है और इसमें एंटीऑक्सीडेंट भी होते हैं जो आपकी रोग प्रतिरोधक अक्षमता में काफी इजाफा करते हैं। उपाय नंबर 5, तुलसी और अदरक। अदरक के रस में तुलसी मिलाएं और इसका सेवन करें। इसमें शहद भी मिलाया जा सकता है। इसका सेवन करने से भी सर्दी और जुकाम में काफी राहत मिलती है। उपाय नंबर 6, अलसी के बीजों को मोटा होने तक उबाल लें और इनमें नींबू का रस और शहद मिलाएं। इसका सेवन करने से जुकाम और खांसी से आराम मिल जाता है। उपाय नंबर 7, अदरक और नमक। अदरक को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लें और उसमें नमक मिलाएं, फिर इसे खा लें। इसके रस से आपका गला खुल जाएगा और नमक से कीटाणु भी मर जाएंगे। नंबर 8, लहसुन। लहसुन को घी में भून लें और गर्म गर्म ही खा लें। यह स्वाद में खराब तो हो सकता है लेकिन स्वास्थ्य के लिए एकदम शानदार है। तो दोस्तों आपको हमारी ये जानकारी कैसी लगी प्लीज हमें नीचे दिए कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और ऐसी ही नई नई वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।